हेलो मिस रानी। रानी जी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी स्टेटस बनाया हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ शायरी अच्छा लगेगा। आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए देर न करते हुए शायरी को स्टार्ट करता हूँ। कि हर घड़ी हर लम्हा तेरा साथ निभाने का वादा करते हैं हम। कि हर घड़ी हर लम्हा तेरा साथ निभाने का वादा करते हैं हम। गम में तेरे होठों की मुस्कान बनने का वादा करते हैं हम। जिंदगी तुझे अपनी बनाकर ऐ सनम, कि जिंदगी तुझे अपनी बनाकर ऐ सनम, तुझे बाहों में लेकर तेरे साथ जीने का वादा करते हैं।